नमस्कार दोस्तों, मैं राजू। आप देख रहे हैं बाइक टेक्नीशियन पॉइंट। आज हमारे पास आई है हीरो की स्प्लेंडर प्लस BS6 मॉडल। ये देखिए इस गाड़ी में प्रॉब्लम क्या है। ये सेल्फ है, स्टार्ट करने के बाद इसमें अलग से एक साउंड आती है। चलिए आपको दिखाते हैं। देखिए स्टार्ट करने के बाद हों से अलग से एक आवाज़ आती है। ये देखिए। तो चलिए बताते हैं इसको, इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं। वीडियो के अंत तक बने रहेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों ये इस वाले बोल्ट को हमें ये और ये यहाँ पे ये सारे बोल्ट को खोलकर इसको सेल्फ वाले जिस पे मैग्नेट लगा हुआ है इस कवर को बाहर निकालना है। उसके बाद इसमें प्रॉब्लम क्या है चलिए आपको बताते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसको ओपन हो गया है, सेल्फ को ओपन कर लिया है। चलिए आपको बताते हैं प्रॉब्लम, इसमें साउंड कहाँ से गड़बड़ हो जाती है। ये देखिए कितना यहाँ पे डस्ट भर गया है। ये देखिए ये कार्बन का डस्ट होता है जो सेल्फ घिसता रहता है। ये देखिए कार्बन लगा हुआ है। ये देखिए इसके पॉइंट ये घिसने की वजह से यहाँ पे कार्बन ये डस्ट इकट्ठा हो जाता है। तो चलिए आपको बताते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ जो इसके अंदर इतना कार्बन है, ये देखिए ये कचरा है, इसको अच्छे तरीके से किसी कपड़े से पोंछकर साफ़ कर लें बढ़िया से। और उसके बाद इसको इसके यहाँ ये देखिए ये जो बीच बीच में लाइनिंग रहता है इसको अच्छे से साफ़ कर लें। और इसको ये जो पॉइंट पे कार्बन आ गया है इसके आर्मीचर पर, इसको भी प्लेट लेके या हल्के वाले रेगमाल लेकर साफ़ कर लें। उसके बाद इसको सेट कर पहले दोस्तों ये देखिए इसमें कार्बन है, इसको बढ़िया से प्लेट लेके साफ़ कर लें। तो आपके पास पतला वाला रेगमाल हो तो उससे साफ़ कर लें। ये लाइनिंग है, इसको ज़रूर साफ़ कर लें दोस्तों, नहीं तो क्या होगा आपका सेल्फ लोड लेकर चलेगा, फ्री नहीं चलेगा। तो इसको ज़रूर साफ़ कर लें। हाँ तो दोस्तों जो साउंड आ रहा है हमारे ये वाले आगे वाले धुरे से, ये सेल्फ आगे सेल्फ वाला चैन स्टार्ट करता है, चलाता है इसको। तो ये पीछे वाले हिस्से से साउंड आता है, तो इसमें इसको ग्रीस ज़रूर लगा लें। आपने अगर ये कर लिया तो फिर इसका साउंड तुरंत के तुरंत ख़त्म हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे लगा लीजिए। और इसके अंदर भी थोड़ा सा ये देखिए यहाँ पे जो बुश लगा हुआ अंदर पीतल वाला, इसमें ज़रूर लगा लें। इसको ग्रीस लगाने के बाद इसमें तो चलते हैं, हम इसको सेल्फ को लगाते हैं स्प्रिंग लगाकर। तो दोस्तों इसको ये देखिए सेट कर दिया गया है। अब इसको बोल्ट लेके इसको टाइट कर दे रहे हैं। तो इसको हमने सेट कर लिया है प्रॉपर तरीके से। अब चलते हैं, जब बाइक को स्टार्ट करते हैं। ये देखिए इसका साउंड ख़त्म। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। धन्यवाद।